यार, पहला बेकॉन्फ, ना जाने क्या क्या गड़बड़ करी थी। काश ये बातें पहले पता होती। सुनो, 4 बातें बिल्कुल दिमाग हिला देने वाली। 8, पता है शहद कभी खराब नहीं होता, पुराने जमाने का शहद भी खा सकते हो। 2, मिठाई में नमक डालने से और भी मीठा लगता है, जादू है ना। 3, माइक्रोवेव कभी इधर गर्म करता है कभी उधर, असल में वो पानी के मॉलिक्यूल्स हिलाकर गर्म करता है। 4, लहसुन नीला हो जाता है ना, घबराओ मत, ये बस तेजाब या धातु से रिएक्शन है, कोई नुकसान नहीं। कमाल है ना। अपने दोस्तों को भी बताओ जो खाना बनाने के शौकीन हैं।